तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और न्यू वीडियो में। और गाइज कैसे आप सब लोग, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और आगे बढ़िया रहना। दोस्तों आज की वीडियो में गाइज बात करने वाला हूँ JBL की तरफ से आने वाले गाइज यहाँ पे C100SI। जी हाँ, ईयरफोन का गाइज रिव्यू में देने वाला हूँ। सबसे पहले गाइज यहाँ पे पैकेट निकल देते यहाँ पे रिमूव कर देते हैं। हालांकि इसको मैंने गाइज अमेजोन से ऑर्डर मारा है। आप गाइज चाहो तो अमेजोन से, फ्लिपकार्ट से, जहाँ से गाइज मर्जी वहाँ से गाइज ऑर्डर आप लोग मार सकते हो। लेकिन रुको गाइज, ऑर्डर मारने से पहले, इसको बाई करने से पहले इसकी गाइज कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में जान लो। और इसको गाइज यहाँ पे साउंड क्वालिटी के बारे में भी जान लो। और इसको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए इसके बारे में भी जान लो। क्योंकि गाइज ये JBL की तरफ से आने वाला है। और JBL गाइज आपको पता है कि कितना गाइज अच्छा ब्रांड है, जो कि गाइज JBL की साउंड क्वालिटी के बारे में क्या ही कहना। बट रुको रुको रुको, इसके नाम पे जाने से पहले इसकी एक्चुअल गाइज रिव्यू गाइज देख लो, ठीक है। उसके बाद ही बाई करना। चलो गाइज, हम लोगों को सबसे पहले गाइज देखने के लिए मिलता है कुछ इस तरीके से गाइज JBL की तरफ से बॉक्स, जिसके अंदर गाइज यहाँ पे जिसका मॉडल नंबर यहाँ पे लिखा गया है C100SI। तो गाइज यहाँ पे अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, देखने वाले हैं, पूरा रिव्यू देने वाले हैं। तो इसको आपको खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए, इसके बारे में पूरा मैं फुल में आपको रिव्यू में देने वाला हूँ। तो वीडियो का लास्ट तक जरूर से देखो दोस्तों। चलो गाइज, इसको मैं यहाँ पे अनबॉक्स में यहाँ पे करता हूँ, ठीक है। और मैं आपको बताता हूँ कि इसमें से गाइज क्या कुछ इसमें से निकलता है। इसको अनबॉक्सिंग करने के लिए गाइज यहाँ पे सिंपल सा गाइज यहाँ पे फंडा है। इस तरीके से गाइज यहाँ पे इसको निकाल दो और यहाँ पे कुछ इस तरीके से गाइज ये निकल जाती है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये गाइज यहाँ पे देख पाओगे इस तरीके से गाइज है। इसके पीछे कुछ इस तरीके से, और इसको यहाँ से, इसके अंदर से गाइज दो हमें पुस्तकें देखने के लिए मिलती है, जिसको गाइज रीड करना कोई ज़्यादा कंपल्सरी है नहीं। इसको गाइज मैं यहाँ पे साइड में रख देता हूँ, इन सारे बुक को इसको मैं यहाँ पे साइड में मैं रख देता हूँ। अब गाइज मेन जो यहाँ पे चीज़ है वो गाइज यहाँ पर ये है। चलो गाइज यहाँ पर मैं निकालता हूँ। इसके अंदर से गाइज निकलती है ये, इसको गाइज क्या इसको बोलते हैं, जो भी गाइज इसको बड बोलते हैं, ईयरबड, पता नहीं, या जो भी है। ये गाइज ये अगर कहीं खो जाए, टूट जाए या फिर जो भी हो जाए तो गाइज आप दोबारा से लगा सकते हो, ठीक है। दो यहाँ पे आपको स्मॉल साइज मिल जाएगा और दो गाइज थोड़ा सा बिग साइज मिल जाएगा, जो कि अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप लगा सकते हो कान में। चलो, यहाँ हमें कुछ इस तरीके से गाइज हमें देखने के लिए मिलती है। अब इसको गाइज यहाँ से खोल लेते हैं। और ये गाइज पूरा ईयरफोन गाइज कुछ इस तरीके से गाइज निकल जाता है, ठीक है। अगर मैं माला में पहनना चाहता हूँ तो गाइज माला भी मैं इसको बना कर मैं पहन सकता हूँ। हाँ, वो बात अलग है कि ये उलझे ना, क्योंकि इसको गाइज ऐसे ऐसे करके आप उलझा देते हो ना, तो गाइज इसको देख लो यहाँ पे इस तरीके से। तो गाइज इसको ना भाई यहाँ पर सही करने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो ये यार कहीं ना कहीं मुझे गलत लगती है ईयरफोन में भाई। अगर पॉकेट वॉकेट में यदि गाइज आपने रख लिया ना, इसको गाइज निकालने में आपको 2-4 मिनट तो खा ही जाएगा। यहाँ पे देख पाओगे मेरा गाइज जब इतना समय ले लिया एकदम नॉर्मल सा, तो यदि आप पॉकेट में या डालते हो तो फिर आप समझ सकते हो। बट कोई बात नहीं गाइज, जो ईयरफोन है नॉर्मल सी 600-700 के, इतना तो गाइज आपको सहना पड़ेगा ही। चलो गाइज, मेन जो चीज़ है गाइज साउंड क्वालिटी और उसकी फंक्शनलिटी, वो मैं आपको ये करके मैं आपको दिखाता हूँ और बताता हूँ। इसको मैं डायरेक्टली यहाँ से मैं प्ले कर देता हूँ, ठीक है। तो चलो गाइज, अब बारी आती है इसका गाइज यहाँ पे साउंड क्वालिटी टेस्ट करने की। इसके लिए मुझे सबसे पहले गाइज इसको ना अच्छा से गाइज यहाँ पे वरमाला पहनना पड़ेगा, ताकि प्रॉपरली गाइज यहाँ पे कानों में साउंड जा सके। चलो, ये मैंने यहाँ पे लगा लिया ईयरफोन। अब इसकी गाइज साउंड क्वालिटी जरा मैं सुनता हूँ, देन आपको बताता हूँ। दोस्तों, ये सारा गाइज यहाँ पे अनबॉक्सिंग पूरा गाइज यहाँ पे टेस्टिंग करने के बाद में मैंने गाइज इसमें कुछ गाइज प्रॉब्लम्स मैंने गाइज में फेस किए, जो कि गाइज आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यदि गाइज आप उसके बारे में नहीं जानते हो तो गाइज आप लोग खरीद भी लेते हो ना, तो गाइज आपका पैसा बर्बाद हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स है वो गाइज यहाँ पे सुनो। गाइज मैंने यहाँ पे सारा चीज़ मैंने टेस्ट किया, ऑल थिंग इज गुड। लेकिन गाइज यहाँ पर इसका जो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम मुझे देखने के लिए मिला भाई, फंक्शन के बारे में। जी हाँ, जैसे कि ईयरफोन को मैं गाइज लेकर के गाना में सुन रहा था, ठीक है, अपने डिवाइस में, अपने मोबाइल में। तो गाइज वहाँ पे क्या हो रहा था,
क्योंकि जब मैं म्यूजिक प्लेयर ऑन करके गाना में प्ले कर रहा था, कोई सा भी म्यूजिक प्लेयर मैं ऑन करके मैं गाना में प्ले जब मैं कर रहा था, उस टाइम भाई जो गाना थी ना, उसका जो साउंड था वो एकदम पतला हो जा रहा था। पतला गाइज कैसे? जैसे कि मान लो आप लोग गाइज किसी के साथ कॉल पे हो और कॉलिंग के टाइम पे जब आप म्यूजिक को प्ले करते हो ना, गाना का जब प्ले करते हो तो उस टाइम पे कॉलिंग के टाइम पे जैसा गाइज गाना बजता है ना, सेम वैसा गाइज यहाँ पे साउंड आ रहा था। मतलब एकदम पतला सा और थोड़ी सी लो आ रही थी साउंड। ये कहीं ना कहीं गाइज यहाँ पे मुझे दिक्कत लगी। और जब मैं म्यूजिक प्लेयर को मैं जब बंद कर रहा था, मतलब गाइज बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रही है, बंद हो रही है, मैं म्यूजिक प्लेयर को मैं काट दिया, बंद कर दिया और गाना चल रहा है म्यूजिक प्लेयर पे, अब गाइज वो साउंड भाई बढ़िया आ रही थी। और सेम ऐसा ही गाइज हुआ कब, जब मैं यूट्यूब पे गाइज गाना मैं जब प्ले कर रहा था, वहाँ पर जब यूट्यूब पे जब वीडियो देख रहा हूँ तो वहाँ पे भी साउंड एकदम थोड़ी सी लो आ रही थी। और जो बेस था, बेस उतना बढ़िया से रिदम नहीं सुनाई दे रहा था, प्रॉपरली नहीं आ रही थी। और उसी म्यूजिक को जब मैं डाउनलोड करके म्यूजिक प्लेयर में बैकग्राउंड में डाल करके जब मैं प्ले कर रहा था, वह बड़ी आ रही थी। तो यार ये कहीं ना कहीं मुझे दिक्कत लगी JBL वालों की तरफ से। भाई क्या बनाते हो JBL वाले? और ये गाइज यहाँ पे 100SI के अंदर ही नहीं है। आप लोग गाइज अमेजन पे जाओगे, रिव्यू देखोगे ना, तो वहाँ पे गाइज एक सब चीज ऑल थिंग इज गुड, बट गाइज जो फंक्शनलिटी है वो गाइज यहाँ पे बैड दिखेगा, मतलब पूरा का पूरा खराब। और सेम टू सेम गाइज 100SI के साथ भी ऐसा ही है, और ऐसा ही गाइज आपको 200SI के साथ भी ऐसा ही है। दोनों गाइज JBL का जो मॉडल है वो दोनों का गाइज बेकार है। हो सकता है कि आपके डिवाइस में थोड़ा सा बढ़िया परफॉर्म करे, क्योंकि मैंने अपने भाई के मोबाइल में भी टेस्ट मैंने करा, वहाँ पर गाइज साउंड तो बढ़िया आ रहा था, लो एंड हाई ऐसा कुछ नहीं हो रहा था, लेकिन जो बेस थी उतना अच्छा प्रॉपरली नहीं बना पा रहा था। तो गाइज थोड़ा सा मैटर करता है। हाँ, साउंड क्वालिटी गाइज प्रॉपर अच्छा से गाइज वोकल सुनाई दे रहा था, वो सब ठीक था। लेकिन हाँ, मैंने गेमिंग भी करके देखा तो गाइज गेमिंग में मुझे कोई भी दिक्कत नहीं लगी। तो गाइज गेमिंग के लिए भी ले सकते हो, बट मुझे नहीं लगता कि गेमिंग के लिए कोई बंदा 600 का ही ऐसा कुछ बाई करना चाहेगा। तो आप लोग गाइज देख लेना। तो गाइज इसके अंदर एक दो चीज़ें गाइज और यहाँ पे ना, जो इसका माइक है गाइज, जो प्ले पॉज है गाइज, यहाँ पे बटन है, सब गाइज यहाँ पर ये देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे गाइज दो है, बट यहाँ पे आपको कुछ नहीं देखने के लिए मिलेगा, बस एक रहेगा। यहाँ है, यहाँ पे सारा इसका फंक्शन इसका देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। चलो गाइज इसकी यहाँ पे साउंड क्वालिटी भी मैं आपको सुना दे रहा हूँ, ऐसा गाइज रिकॉर्ड करता है साउंड। गाइज ये जो साउंड सुन रहे हो ना, ये सारा का सारा साउंड गाइज इसी से रिकॉर्डेड है। आप गाइज इसकी साउंड क्वालिटी गाइज यहाँ पे सुन सकते हो, कैसा यहाँ पे साउंड आने वाला है। गाइज कुछ इस तरीके से गाइज इसका साउंड यहाँ पे आपको सुनने के लिए मिल जाएगा। भाई आप लोग देख सकते हो, ठीक है। मैंने सब चीज़ मैंने बता दिया, आप लेना। कैसा लगा वीडियो नीचे गाइज कमेंट करके जरूर से बताना। अगर गाइज फिर भी आपको खरीदना है तो भाई लिंक गाइज आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यदि गाइज मैं तो भाई मना कर दूंगा बिल्कुल भी, भाई खरीदो ही मत, नहीं तो गाइज आप खुद ब खुद गाइज परेशान हो जाओगे। ऐसा मैं भी इसको गाइज बिल्कुल भी सजेस्ट मैं नहीं करने वाला हूँ। और इसका गाइज बात करें प्रॉब्लम का सोल्यूशन का, तो गाइज इसका गाइज कोई सोल्यूशन गाइज यहाँ पे नहीं है। तो आप लोग गाइज देख लेना।